आज हम बनाने जा रहे हैं यामाहा का एम्पलीफायर, जिसका मॉडल नंबर आप देख सकते हैं HTR-3066। ये पीस पूरी तरीके से डेड है और इसकी जो कंडीशन है बोर्ड की आप देख सकते हैं, बिल्कुल भी उतनी ठीक नहीं है जितनी की होनी चाहिए। थोड़ा बहुत रस्ट है, इसको हम क्लीन करेंगे। और साथ ही साथ हम अगर इस सेक्शन पे ध्यान दें, ये आउटपुट का सेक्शन है, तो यहाँ पे तो बहुत ही ज़्यादा हालत ख़राब है। सबसे पहले जो है हम इसको पूरी तरीके से ओपन करेंगे। ओपन करने के बाद जो है इसको ठीक करेंगे। इस हिस्से को, अंदर का हिस्सा और दिख नहीं रहा है। रेगुलेटर बोर्ड निकालने के बाद फिर हम देख पाएंगे। चलिए इसको खोलते हैं और देखते हैं क्या इशू है। तो जैसा कि आप देख सकते हैं, हमने जो है इसका पीछे का यूनिट पूरा खोल रखा है। ऊपर का रेगुलेटर सेक्शन पूरा ओपन किया है। ओपन करने का मकसद सिर्फ इतना था कि आउटपुट सेक्शन में और तो कुछ दिखे नहीं, जो कि ऊपर से हम देख सकते हैं। लेकिन सिर्फ और सिर्फ यही एक सेक्शन है जहाँ पर कि गड़बड़ है। पता नहीं, ये ऊपर से शायद पानी वगैरह गिरा है, इसकी वजह से हुआ है। ठीक है, देखते हैं। पूरा इसको भी खोलेंगे क्योंकि इसमें क्या ख़राब है उसको देखना ज़रूरी है। रेजिस्टेंस चेक करेंगे, प्लस चेंज भी करेंगे। ओपन किया है इसको आउटपुट सेक्शन, पर ऐसा कुछ भी दिखा नहीं मुझे। सिर्फ और सिर्फ इस सेक्शन में प्रॉब्लम है। इसके जो कुछ हिस्से में रस्ट है। जैसा कि मैंने सोचा था कि कोई ना कोई रेजिस्टेंस ख़राब मिलेगा, वैसा कुछ भी हुआ नहीं। सिर्फ मैंने क्लीन किया है, बाकी ये रेजिस्टेंस जितने भी ये सब अच्छे हैं। तो अपना ये सेक्शन पूरा क्लियर हो गया है। अभी हम इसको फिट करेंगे और आगे देखते हैं। रेगुलेटर सेक्शन की बात करें तो इसमें भी ऐसा कुछ दिख नहीं रहा है। ये भी ठीक है। जैसा कि आप देख सकते हैं, हमने इसके पूरे बोर्ड को फिट कर दिया है। और जो अपना रह गया है वो है ये DSP कॉम HDMI बोर्ड। ये बोर्ड की कंडीशन जो है थोड़ी सी ठीक नहीं है। इसको हम क्लीन करेंगे, वॉश करेंगे। पीछे का हिस्सा ठीक है, ऊपर के हिस्से में दिक्कत है, तो इसको हम पहले क्लीन करेंगे। मैंने इसको क्लीन किया है, जितना बेहतर हो सके उतना हमने साफ़ किया है इसको। चलिए अभी हम इसको फिट करेंगे। फिट करने के बाद फिर देखते हैं क्या सिचुएशन है इसकी। जैसा कि आप देख सकते हैं, अपना ये जो डेड पीस था, डेड पीस ऑन हो चुका है, लेकिन इसके अंदर अभी साउंड नहीं है। नो साउंड फॉल्ट में आ गया है ये। और नो साउंड फॉल्ट के लिए हमने जहाँ तक रिसर्च किया है, अपना ये जो दो आईसी है,
ये दोनों आईसी के बीच कुछ कम्युनिकेशन नहीं मिल रहा है। तो सबसे पहले ज़्यादातर जो है 99% अपना ये PCM आईसी ख़राब होता है, PCM 9211। इसको हम चेंज करेंगे। चेंज करने के बाद फिर आगे देखते हैं क्या प्रोग्रेस है इसमें। जैसा कि आप देख सकते हैं, हमने जो है इसके दोनों आईसी को चेंज किया है और ये हमारी पुरानी वाली आईसी है। हमने आईसी चेंज किया है और अपना जो ये पीस है टैबलेट अपनाइए, कायम करेगा काम, तो पेट को मिलेगा आराम ही आराम। कायम टैबलेट, भावनगर वाले शीट ब्रदर्स का उत्पादन। Spacious 2 and 3 bed deck luxury homes in Malad West. Enjoy Super L stardom with large swimming. ऑल चैनल वर्किंग गुड। ये दोनों आईसी चेंज करने के पीछे कुछ रीज़न है। जब भी इस टाइप के मॉडल में ये दो आईसी जहाँ भी लगी हो, इसको हमेशा एक साथ बदली करें। एक साथ बदली करने के पीछे कुछ कारण है, कुछ मेरे लिए छोड़ दीजिए क्या कारण है। लेकिन अगर आप डिजिटल साउंड है, एनालॉग नहीं है, डिजिटल इस साइड में है, एनालॉग इस साइड में, मैं आगे चल के डायग्राम के हिसाब से आपको समझाता हूँ। जब भी चेंज करें ये दोनों आईसी एक साथ चेंज करें, इसका कुछ अपना लॉजिक है। इसका फ्रंट पैनल मैंने खोला था, इसके सारे स्विचेस हमने चेंज किए हैं। स्विचेस ख़राब थे। फ्रंट पैनल को पूरी तरीके से पैक कर दिया है। अभी ये रेडी है डिलीवरी के लिए। ऑल चैनल वर्किंग गुड, एवरीथिंग वर्किंग गुड है। अब हम बात कर लेते हैं डायग्राम के हिसाब से। जैसा कि मैंने आपसे कहा था कि जब भी ये अपना जो डेक आईसी है, इसके ऊपर पिन नंबर 6, पिन नंबर 6, 11, 12, यहाँ पे अगर डिजिटल साउंड है तो यहाँ पे आना चाहिए, ये पक्की बात है। लेकिन यहाँ पर आवाज़ नहीं आ रही है। एनालॉग यहाँ पर आवाज़ आनी चाहिए, नहीं आती है, तो हमें दोनों को एक साथ चेंज करना चाहिए। यदि यहाँ पे साउंड नहीं है तो आपके बैक पोर्शन DSP आईसी में फॉल्ट है, जो बड़ी वाली आईसी रहती है। लेकिन यहाँ साउंड है और इस सेक्शन में साउंड नहीं है, तो इसका अर्थ हुआ कि आपका ये दोनों आईसी चेंज करना अनिवार्य है। अनिवार्य क्यों है, इसका मैं कारण बताता हूँ। ये है उसका दूसरा आईसी। ये दोनों एक साथ चेंज करना चाहिए। कारण, ये जो एक लाइन आप देख रहे हो यहाँ से ये जाती है, इसको थोड़ा सा जूम करता हूँ मैं, धुंधला दिख रहा है। ये है वो लाइन SCK आउट, SCKO। ये अगर एक दूसरे को कम्युनिकेशन नहीं देगा तो ये काम नहीं करेगा। इस बात को आप हमेशा ध्यान में रखें। तो इसलिए जब भी इस मॉडल के या इस तरह के दूसरे भी मॉडल आते हैं जिसमें ये दोनों आईसी का इस्तेमाल किया है, तो आप हमेशा जो है दोनों आईसी एक साथ चेंज करें तो बेहतर होगा। पूरी तरीके से फिट कर दिया है, रेडी फॉर डिलीवरी। All channel also working, every inputs are also working.